के 3 से 4 स्कोर से मिले आते वो मिलते का पबजी में टूर्नामेंट का लगे मिलना पूरा है सब टूर्नामेंट में पैसा वाला टूर्नामेंट ये आदमी करना क्या चाहता है यार ये। अब गोला ले गए थे इसको तो मिला वो खाते होती खपत करता हूँ दिमाग का दिमाग बिगड़त नाही यार कतिकला पाऊस करते पडला छोटे छोटे बनते मेन कॅमेरा पण हो पक्की को खेलला की दुकान में चला ये वो तेल लाइन का सीधा तेल लाइन वाले तब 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 और बेटा ओह कोड़ा कितना कोड़ा है लागू भाई तोर बात तीसरे मत हर भैया पहले तो गांव डाना जब हो 1 साल बाद आता गत्ता मोटी बात नहीं ये लोग मेरा मिलना में कुछ नहीं बोला काम के टाइम में इसमें वजन ऐसे का तो सेठ भी नहीं बोला है बोल दो भैया आके देख लो कैसा है आखिर इंसान ही तो गलती से हो गलती वो मतलब वही मैं अगर देख लो गाड़ी ना गलती तो आखिर इंसान से ही हुआ है जमना रेलवे वाले जबरदस्त लेकिन ये फंस गया डाली में और गाड़ी है पीछे ढूला चालू हो गए है मतलब ये वाले ब्रेक इतना रुक के गाड़ी अगर रहती तो वो हैंड ब्रेक ऊपर खींच ले रहती इसको हैंड ब्रेक ये कर जाए गाड़ी अपने ऊपर खींच ले रहती लंबू एक बार घुमाते ही लेके देम नहीं वो अपने दिमाग से कर रहा है ब्रो। मत बोलो करम ले ये आदमी नहीं धर सके दादा मैं समझाना भी काला लेकर डाल के और ये साल तक खत्म हो जाएगा।